অসহায় পরিবারের পাশে থেকে আর্থিক সাহায্য করে উদারতার নজির গড়লেন দিল্লি গ্রুপের দেবভাই দেবভাই আসলেই গরিব মানুষের মাফিয়া পাঁচ্তুপিতে জন্মগ্রহণ করার পর কর্মসূত্রে রাজধানী দিল্লিতে থাকেন এই দেবভাই এবং নিজের জন্মভিটে বাংলা তথা বড়োয়ার মানুষদের জন্য চালান দিল্লি গ্রুপের মতো একটি স্বেচ্ছাসেবী সংস্থা একেবারে নিজের ব্যক্তিগত তহবিল থেকে আজ অর্থাৎ বুধবার মুর্শিদাবাদের পাঁচথুপি গ্রামের এক অসহায় দিন দরিদ্র পরিবারের পাশে থাকতে দেখা গেল দেবভাইয়ের স্বপ্নের সংস্থা দিল্লি গ্রুপকে এবং তাদেরকে আর্থিক সাহায্য করতে দেখা গেল দিল্লি গ্রুপ তথা দেবভাইয়ের স্বপ্নের সংস্থাকে ওই অসহায় পরিবারের এক সদস্য দীর্ঘদিন ধরে অসুস্থ রয়েছেন এবং তার চিকিৎসার জন্যই দেবভাই তথা তার দিল্লি গ্রুপের মাধ্যমে আজ ব্যক্তিগত তহবিল থেকে আর্থিক সাহায্য করলেন এবং নজির গড়লেন দেবভাই তথা দিল্লি গ্রুপের এহেন কর্মসূচিকে আমরাও সাধুবাদ জানাই দিল্লি গ্রুপ দেবভাই देव भाई को दिल्ली ग्रुप का तरफ से जो है देव भाई को अप्लाई किया था इनका जो है लड़के का एक्सीडेंट हुआ है तो उसकी वजह से कुछ मैंने जो है हेल्प करने के लिए देव भाई को बोला था तो देव भाई उनका ये सुन के जी ये बहुत गरीब आदमी है सरकारी थोड़ा घर मिला बोल के घर बना पाया है तो इनके जो लड़के का दवाई के लिए देव भाई ने चार हजार रुपया भेजा है तो वही देने के लिए हम लोग दिल्ली ग्रुप का तरफ से आए हैं और हमारे जो मुजीवर भाई वो भी दिल्ली ग्रुप का शहर में हरदम रहते हैं और जो है गाँव का मेम्बर भी है तो उनकी जो है बात सुन के देव भाई ने उनको चार हजार रुपया दवाई के लिए भेजा है ने? तो आप कुछ देव भाई के लिए बोलिए मुजीवर भाई देखिए देव भाई एक अलग तरह का इंसान है अभी अभी हमारे हमारे गांव नहीं भी ऊपर वो पूरा जो विधानसभा है विधानसभा में काम कर रहे हैं कोई भी गरीब इंसान कुछ भी बोलता है किसी को क्या चाहिए किसी को क्या चाहिए किसी को थोड़े पैसे की जरूरत है हर जगह देख भाई है, सामने आ खड़ा हो रहा है सबके लिए हम यही चाहते हैं कि देव भाई ऐसे ही सबके सबके साथ खड़े रहे हमेशा काम करते रहे आ, आगे भी आगे के दिन जो आ रहे हैं सामने के दिन आ रहे हैं हर समय देव भाई सबके लिए काम करते रहे बस